जय श्री श्याम। कली काल के अवतार श्री श्याम प्रभु की महिमा का गुणगान आज विश्व के कोने कोने में हो रहा है। भगवान श्री कृष्ण ने बर्बरिक को अपना चतुर्भुज रूप प्रदान करके यह वरदान दिया था कि हे वीर, कली काल में तुम्हारी घर घर में पूजा मेरे नामों से होगी। आज यह बात सर्वथा सच जान पड़ती है। अलग अलग रचनाकारों ने बर्बरिक की कथा को अपने अपने ढंग से लिखा है। किसी ने इन्हें भीम का पुत्र बताया है तो किसी ने इन्हें घटोत्कच का पुत्र एवं भीम का पोता बतलाया है। ज्योति मंगल पाठ श्री चंद्र शर्मा द्वारा रचित श्री श्याम अखंड ज्योत पाठ का ही सार रूप है। उसी का अनुसरण करके रचा गया है। आइए इन भ्रांतियों में न पड़कर अपने इष्ट देव श्री श्याम प्रभु का गुणगान अनवरत करते जाएं। इसी में हम सभी भक्तों का कल्याण है। श्री विनोद अग्रवाल हर्ष के द्वारा रचित संक्षिप्त श्री श्याम ज्योत मंगल पाठ सभी श्याम भक्तों के घर घर में गूंजे। ये श्री श्याम बिहारी मंदिर भटली कमेटी एवं श्याम भक्तों का एक छोटा सा प्रयास है। प्रथम मनाऊं गणपति रिद्धि सिद्धि भरतार, मां सरस्वती के चरणों में वंदन बारंबार, वंदन बारंबार। मात पिता का ध्यान धर गुरु को करूं प्रणाम, महिमा गाऊं आपकी मैं इष्ट देव श्री श्याम, इष्ट देव श्री श्याम। पावन कथा है श्याम की नित्य कर लो रसपान, कानों में अमृत घुले सुमिरन से कल्याण। कलयुग के अवतार की कथा श्रवण जो पाए, दुख दरिद्र दूर हो जीवन में सुख आए। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परवल छाया। श्याम श्री श्याम जय जय श्याम, श्याम श्री श्याम जय जय श्याम। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। जिसने मंगल पाठ कराया, श्याम धनी की कृपा पाया। दुख संकट भय पास न आते, पल में सब कलश मिट जाते। हारे के साथी कहलाते, सारे बिगड़े काम बनाते। सबसे सुंदर सबसे न्यारा, खाटू धाम बना है प्यारा। मंदिर से 100 पग पर बहती श्याम कुंड की निर्मल धारा। श्याम कुंड की महिमा भारी, प्रकट हुए यहाँ लखदातारी। 21 सीढ़ी उतर जो न्याय, कट जाती है विपदा सारी। सोमवती मावस का नहाना, चांदनी बारस पर्व सुहाना। ब्रह्म मुहूर्त में उठ के नहाओ, श्याम देव मंदिर फिर जाना। कोढ़ी को काया मिल जाती, निर्धन को माया मिल जाती। 2 पीपल है ब्रह्म रूप में, नारी नहा के जल को चढ़ाती। खटवंग नाम का एक था राजा, रूपावती में रोज नहाता। शिव का पुजारी सीधा साधा, भोले को नित्य जल वो चढ़ाता। न्यायपति और धर्म पुजारी, जनता का था वो हितकारी। खुद खेती कर भोग लगाता, संग में रहती उसकी नारी।
नारी। जनता ने अनुरोध जताया, रानी के संग सन्मुख आया। हार श्रृंगार रहित रानी का रूप किसी को रास न आया। लाज के मारे वो मुरझाई, हार श्रृंगार की रटने लगाई। मजबूरी बस तब कुबेर से दूत भेज पेटी मंगवाई। सोमवती मावस जब आए, शिव शंकर को जल चढ़ाए। अपने अपने घट को लेकर जल भरने वो दोनों आए। ज्यों ही घट को जल में डुबोया, रानी का घट डूब के खोया। स्वर्ण कलश राजा का बन गया, होना जो था वही तो होया। वर्तमान में खाटू मध्य वहीं शिवालय आज विराजे। मंदिर भवन पे सबसे ऊंचे गणनायक गणराज विराजे। मकराने का भवन निराला, सन्मुख बैठा लीले वाला। गोपीनाथ की छटा निराली, देवड़ी पे अंजनी का लाला। 250 वर्ष की बात पुरानी, सेवा करती एक छत्राणी। नाम नर्मदा सुकुमारी का, श्याम देव की थी दीवानी। श्याम कुंड में रोज नहावे, श्याम देव दर्शन हो पावे। श्याम धड़ी को भोग लगाकर पीछे जल भर के अन्न खावे। फागण की पारस फिर आई, खुश हो प्रगटे श्याम बलिदाई। वंश तुम्हारा रहेगा सेवक, छत्राणी को बात बताई। गौड़े ब्राह्मण रहे पुजारी, वो ही सेवा का हकदारी। जो मांगोगी हो मैं दूंगा, जो भी मनसा होए तुम्हारी। छत्राणी तब यूं फरमाए, याद करे पर दौड़े आए। आके जो भी हुक्म सुनावे, झूठ कभी ना होने पाए। मंदिर के पश्चिम में प्यारी, श्याम बगीची की फुलवारी। रोज नियम से भ्रमण करने आते जहाँ पे श्याम बिहारी। पांडव कुल में अति बलवानी, भीमसेन की सुनो कहानी। नागदेव बासक की कन्या, अहलवती पहली पटरानी। बरबरी के बेटा बलकारी, कलयुग का है वो अवतारी। खाटू जिनका धाम बना है, पूजे जिनको जगती सारी। नाम हिडिंबा दूजी रानी, घटोत्कच बेटा बलवानी। सुहृदय था भीम का पोता, श्री कृष्ण से की मनमानी। घुंघराले बालों के कारण बरबरीक भी वो कहलाया। श्री कृष्ण ने चक्र चलाया, शीश धरा पर कट के आया। आगे की मैं बात बताऊं, सच्चा ही वृतांत सुनाऊं। नागलोक का राजा बासक, उसका सच्चा हाल सुनाऊं। अमृत कुंड का था वो देवता, कंठहार शिव का बनता था। पार्वती मैया ने एक दिन खुश होकर के वर दिया था। सुंदर कन्या जन्मी प्यारी, अहलवती हो राज दुलारी। रोज नियम से जल वो सींचे, शिव की भगतन थी बड़ी भारी। ताजा फूल वो चुन के लाती, शंकर जी के शीश चढ़ाती। ध्यान लगा कर पूजा करती, मंत्र मुग्ध हो महिमा गाती। शिव को अपना इष्ट बनाया, अंतर मन से उनको ध्याया। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। ओ अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। श्याम श्री श्याम, श्री श्याम जय जय श्याम। श्याम श्री श्याम, श्री श्याम जय जय श्याम। होनी होने हर
हार बलवानी कब होवेगी किसने जानी। आंधी चली प्रचंड बेग से कुछ ना समझी हो दीवानी। पल में सारा भाग उजाड़ा अहिला ने देखा वो नजारा। अंतर मन को आहत की ना गम का कारण बन गया सारा। रोज की भांति वो सुकुमारी बासी फूल से भरी गागरी जाकर शिव के शीश चढ़ाए अनहोनी हो गई रे बाबरी। बासी फूल चढ़ाए शिव पे प्रकट हुई माँ गौरा क्षण में। मृत्युपति तुम पाओगी रे श्राप दिया था उसको पल में। घोर निराशा उस पे छाई शिव जी की गुहार लगाई। पिता ने आकर धीर बंधाया माता को जा संबत लाई। नागलोक में शोक छाया यह सब तो होनी की माया। सखियां सारी शोक में डूबी घर घर में मातम सा छाया। नागों ने भी द्रोह जताया राजा बासक ने समझाया। यह सब है भोले की माया भेद कोई भी जान न पाया। एक समय की सच्ची घटना ध्यान लगा कर भक्तों सुनना। खेल खेल में भीम बलि का दुर्योधन को जम के धुनना। मार लाज के वो बखलाया मामा शकुनी ने समझाया। कूटनीति से उन दोनों ने भोज निमंत्रण उन्हें भिजाया। माता कुंती की आज्ञा ले पांचों भोजन करे जावे। तृप्त हो चारों घर को आए भीम तृप्त ना होने पाए। खीर खिलाई जहर मिलाकर फेंक दिया दरिया में उठाकर। अहलवती ने मूर्छित पाया नागलोक में आया बहकर। मुझको मेरा पति मिला है अहलवती ने यह कह डाला। राजा बासक ने आकर के मुख में थोड़ा अमृत डाला। भीमसेन ने आंखें खोली निज परिचय दे वाणी बोली। ऐसा क्या जो मुझे पिलाया जिसने मेरी मूर्छा खोली। बासक अमृत कुंड दिखाए पीने को मनवा ललचाए। आज्ञा ले जी भर कर पिया बाकी गौओं को पिलवाए। इसी वजह से संत जनों ने गौ का मूत्र शुद्ध बताया। अमृत जैसा दूध पिलाए गौ माता का दर्जा पाया। सारी बातें भीमसेन को बासक जी खुल कर बतलाए। अहलवती से ब्याह रचाने भीम बलि से अर्ज लगाए। माँ आज्ञा बिन भीमसेन ने ब्याह की अर्जी को ठुकराया। अखंड ज्योत है अपार माया श्याम देव की परबल छाया। अखंड ज्योत है अपार माया श्याम देव की परबल छाया। श्याम श्री श्याम जय जय श्याम। श्याम श्री श्याम जय जय श्याम। नारद भीम को खोजन आए बासक सारी बात बताए। राजी करके भीमसेन को ब्याह करा कर वापस आए। पार्वती संग शिव जी आए आकर ये आशीष दिया था। एक बलकारी बेटा होगा चिर आयु का वर दिया था। नारद चले हस्तिनापुर को कृष्ण मिले रास्ते में उनको। शीश झुका कर नारद बोले समझ सका ना प्रभु मैं तुमको। रूप चतुर्भुज तब दिखलाए नारद जी से ये बतलाए। नागलोक जो तुम्हें न भेजूं अहिला कुंवारी ही रह जाए। कोख से बलधारी जन्मेगा मेरा रूप चतुर्भुज लेगा। बलशाली व दानी होगा जो मांगेगा वो दे देगा। पिटे पाप और अत्याचारी होगा वो
कल युग अवतारी, मेरे रूप की छवि धरेगा, होगा वो अतुलित बलधारी। चार जोत ले पति के संग में, चली अहिल्या रहने वन में। पंचवटी से जरा दूर पर सुंदर फूल खिले उपवन में। अति सुहाना बना शिवाला, मंत्र मुक्त सा करने वाला। कल कल करता झरना बहता, वहाँ पे जाके डेरा डाला। एक दिन घोरी राक्षसी आई, शिकार समझकर ओ गुर्राई। अहलवती ने दिया पछाड़ा, पल में उसको धूल चटाई। केस पकड़ तब उसको लाई, भीम के चरणों में लौटाई। भीमसेन ने दे दी माफी, उठ करके झट दौड़ लगाई। भीमसेन यूं बोले अहिला, माँ का जा दर्शन कर आऊं। बहुत समय से दूर रहा हूँ, संग में कुछ दिन रह कर आऊं। अहलवती यूं कहे भीम से, होगी अब संतान तुम्हारी। बेटा हो या बेटी होवे, देख के जाना है बलकारी। जल्दी से वो लौट के आए, वादा अहिला से कर जाए। शिव को कर प्रणाम चलाओ, अहलवती का मन मुरझाए। डुंडा नाम का राक्षस भारी, जाते देखे भीम बलकारी। भीम रूप वो धर के आया, पहला थी पतिव्रता नारी। मुख पे चमका तेज निराला, नारी का सत खाया उबाला। क्षण में प्रगटी अग्नि ज्वाला, दानों भस्म हुआ मतवाला। शिव की पूजा अर्चन करती, ऐसे ही दिन पूरन करती। पदचिन्ह भीम के साथ में रखती, धो धो कर माथे पर धरती। शुभ घड़ियां चल कर आई, प्रगट हुए शाम यदुराई। जन्म समय बलवान हो गए, अहिला पल पल लेते बलाई। अहिला पल पल लेते बलाई। नारद बोले उस पल आकर, बरबरी के तेरा नाम रहेगा। गुरु मंत्र दे आशीष दीना, कलयुग तेरे नाम रहेगा। बोले अहिला सुन तू मेरी, गुरु माता बन करना देरी। देव शक्ति धारी ये बालक, धन्य धन्य है कोख ये तेरी। दानी में अति दानी होगा, बलशाली महादानी होगा। शिव को साक्षी धर के बोलूं, तू जाना बलवानी होगा। रूप चतुर्भुज धर के आया, श्री कृष्ण की सारी माया। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की पर बल छाया। बालक बन में खेल रचाए, गर्जन करे शरीर के भारी। पकड़ के गर्दन झट से बालक, पीठ शेर की करे सवारी। शेर शेरनी रोज ही आवे, क्रीड़ा करके खेल रचावे। सांझ ढले निज गुफा में जावे, बालक अहिला के संग आवे। बालक शिव का ध्यान लगावे, माता से जाकर बतलावे। मैंने देखा एक योगी को, देव देवता महिमा गावे। अहलवती बोली खुश होकर, यहीं पास में है शिव शंकर। रोज नियम से ध्यान लगाओ, कृपा कर देंगे डमरूधर। एक शिकारी वन में आया, नाहर पे जब तीर चलाया। कूद पड़ा था बीच में बालक, नीरी प्राणी आन बचाया। पकड़ शिकारी मुक्का मारा, गिरा धरा पर ओ बेचारा। माता क्रोधित हुई देख कर, निर्बल को क्यों तूने मारा। क्षत्रिय धर्म की नीति सिखाई, निर्बल की करो सदा सहाय। वादा करके नहीं मुकरना, प्राण जाए पर वचन न जाए। अग्निदेव से अर्ज गुजारी, तीर कमान की इच्छा धारी। आसमान से धनुष आया, महिमा जिसकी थी बड़ी भारी। गल नहीं सकता जल नहीं सकता, कभी निशाना
माना चुक ना पाए। यही धनुष तुम धारण करना, अग्निदेव उसको बतलाए। विद्या सीखन खातिर दीने, तब तक इन बाणों को धारो। असली बाण पास में शिव के, उनसे जाकर अर्ज गुजारो। नागलोक में अहिला आई, बर्बरीक को साथ मिलाई। नाना नानी से मिलवा कर अमृत का रस पान कराई। तीर कमान का भेद बताए, गुरु माता बन धनुष सिखाए। जैसी माता रीत सिखाए, बालक वैसा करता जाए। लिया निशाना तीर चलाया, पर्वत चूर चूर हो आया। राक्षस को सासुर सुन आया, बालक हाथों जान गंवाया। घोर तपस्या शिव की कीनी, शिव ने मन चाही कर दीनी। 3 बाण पा करके शिव से मन इच्छा पूरी कर लीनी। 3 बाण है ये बलकारी, बोले शिव शंकर त्रिपुरारी। एक बाण से छेद सको तुम, एक मुहूर्त में सृष्टि सारी। बालक ने झट शीश झुकाया, त्रिलोकी का आशीष पाया। अखंड ज्योत है अपार माया, रामदेव की परबल छाया। ओ अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। श्याम श्री श्याम, श्री श्याम जय जय श्याम। श्याम श्री श्याम, श्री श्याम जय जय श्याम। खंड का सुर था राक्षस भारी, कोषासुर का सुत बलकारी। सेना लेकर करी चढ़ाई, बांधे चारों पहरेदारी। बर्बरीक ने उन्हें छुड़ाया, दैत्य को फिर धूल चटाया। एक बाण से ही कर डाला, दानव की सेना का सफाया। पत्ता गुजर अहिला सन्मुख, हाथ जोड़ के जिद पे अड़ा था। सारी गौएं यही चराऊं, गौओं का भंडार बड़ा था। अहलवती की आज्ञा लेकर गौ चराए सारे दिन भर। बर्बरीक भी साथ में जाए, पिए दूध वो दोनों छक कर। डाकू वेश में हिलते आए, सारी गौएं घर ले जाए। पत्ता गुजर घायल हो गया, गौओं को अब कौन बचाए। बर्बरीक ने तब ललकारा, एक बाण से किया सफाया। गौओं को वापस ले आया, पत्ता का मन वहाँ हर्षाया। हर तिरसी उस वन में आए, पास शिवालय यज्ञ रचाए। बर्बरीक पहरा देता था, पत्ता गुजर भी पहुँचाए। यज्ञ विघ्न डालन खातिर, हाड़ मांस सोमासुर लाया। एक बाण से बर्बरीक ने सेना के संग मार गिराया। नारद आकर ये बतलाए, कौरव पांडव युद्ध रचाए। कौरव सेना बहुत बड़ी है, पांडव को अब कौन बचाए। 3 बाण की महिमा जानी, बालक तुम तो हो बलवानी। जाकर उनका साथ निभाओ, ना करना तुम आना कानी। माता की आज्ञा सिरधारी, चला बर्बरीक बलकारी। मस्तक ऊपर तिलक लगा के, माता ने तब आरती उतारी। समर भूमि की राह बताई, माता ने फिर देई विदाई। सांझ ढले पर मिला जलाशय, जल को पीकर प्यास बुझाई। तीर सिराने धर कर सोया, शिव शंकर के ध्यान में खोया। माता को प्रणाम किया, फिर घोर नींद में बालक सोया। अति उमंग था मन में छाया, महाभारत देखन ओ आया। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। ओ
है अपार माया, श्याम देव की परवल छाया। श्याम श्री श्याम जय जय श्याम, श्याम श्री श्याम जय जय श्याम। दानी नाम की राक्षसी आई, वेश रूप सीखा धर लाई। लगी रिझाने बर्बरीक को, बालक को कुछ समझ न आई। ज्यों ही हाथ पकड़ना चाहा, उसने माँ का ध्यान लगाया। भाल तिलक से अग्नि प्रगटी, पल में उसको राख बनाया। 2 दिन शेष बचे थे रण के, बर्बरीक चलता ही जाए। विप्र मिला रस्ते में उसको, मन की सारी बात बताए। विप्र बोला सुनो ऐ बालक, काम नहीं है तेरे वश में। हाथी घोड़े शस्त्र पाल की, सजे खड़े हैं रणभूमि में। तेरी माता है बड़ी भोली, बात पते की ना वो बोली। जाओ युद्ध जीत के आओ, 3 बाण दे तुझको बोली। बोली बर्बरिक ब्राह्मण से, माता ने दीनी है शिक्षा। 1 बाण से रण में जीतूं, ले लो चाहे मेरी परीक्षा। ब्राह्मण ने आदेश दिया था, पीपल का वृक्ष छेद दिया था। रूप चतुर्भुज धारण करके, ब्राह्मण ने निज भेद दिया था। अपना रूप दिया बालक को, अपना नाम दिया पालक को। बलियों में बल भूप रहोगे, भगवान बोले उस बालक को। कली काल के तुम अवतारे, घर घर में पूजेंगे सारे। हारे के साथी कहलाओ, निर्बल के बन जाओ सहारे। बालक बोला इसी रूप में, रोज नियम से दर्शन चाहूं। 11 के दिन दर्शन कीना, 12 को भी दर्शन पाऊं। 12 के दिन नहाए धोकर, चला ढूंढने वो मुरलीधर। कौरव दल में जाकर पूछे, कहाँ मिलेगा ओ नटनागर। बोला एक सिपाही उसको, जिस रथ पे हनुमान विराजे। ढूंढो आगे जाकर उसको, मुरलीधर भी वहीं विराजे। जाकर उसने शीश नवाया, आने का कारण बतलाया। 1 बाण से रण जीतूंगा, उसने सारा भेद बताया। दान मांगती ये रणभूमि, बोले उससे कृष्ण मुरारी। 3 वीर है यहाँ बलधारी, मैं अर्जुन और तुम बलकारी। तीनों में जो सबसे दानी, आगे आवे हो ही प्राणी। शीश दान तो मैं ही दूंगा, बर्बरीक ने हटिए ठानी। रूप चतुर्भुज तब दिखलाया, बर्बरीक बोला यूं झुककर। युद्ध देखने की मनसा है, कोई उपाय करो हे प्रभुवर। शीश का दान दिया पल भर में, एक हाथ में लिए कटारी। देवों ने शंखनाद बजाए, फूलों की हुई बरखा भारी। फूलों की हुई बरखा भारी। दे करके अपनी परछाई, खम्भ शिखर पर शीश बिठाया। दिव्य ज्योत दे करके छलिया, शीश बिठा निज रथ पे आया। रणभूमि का बिगुल बजा, युद्ध भयंकर फिर छिड़ आया। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। विजय हुई पांडव की रण में, 5 पांडव खुशी मनाए। अपने बल का यशोगान कर, भीम बलि जादा इतराए। करना घूमे गदाई मेरी, अर्जुन के जो तीर न चलते। जीत न पाते हम महाभारत, रहते निज हाथों को मलते। धर्मराज ने बात बताई, कृष्ण की सारी माया भाई। करता करने वाला हो ही,
भीम को बातें रास न आई। मैं नहीं मानूं कृष्ण की माया, महाभारत बस मैंने जिताया। मेरी गदा ने रणभूमि में जाने कितना कहर बर पाया। एक बलि है यहाँ पे ऐसा जिसने सारे रण को देखा। चलो फैसला उस पर छोड़े, पूछे उसने क्या क्या देखा। शीश के दानी ने बतलाया ये सारी छलिए की माया। जो कुछ देखा उसने रण में सच्चा सच्चा हाल सुनाया। संघारक थे बने मुरारी, लाश बिछाए चक्रधारी। काली खप्पर भर भर पीवे, मुंडों की माला गलधारी। प्रभुवर बने थे लीलाधारी, क्या समझेगा कोई अनाड़ी। शीश झुका कर भीमसेन ने मन में सारी बात विचारी। अर्जुन बोले कहो कन्हाई, दो दो लीला समझ न आई। एक युद्ध को देख रही है, दूजी ने ही राड़ मचाई। कृष्ण ने अर्जुन को बतलाया, मैंने ही यह युद्ध रचाया। अंत समय द्वापर का आया, आगे कलयुग की है छाया। आगे की है किसने जानी, यहाँ मरेंगे सब बलवानी। धीरज धर के हे बलवानी, कलयुग की तुम सुनो कहानी। मंदबुद्धि जन्मेगा प्राणी, वहाँ धर्म की होगी हानि। बल में छीण रहेंगे सारे, पाप नीति में चतुर सुजानी। उनकी रक्षा कौन करेगा, देव शक्ति ये शीश रहेगा। मेरा रूप देव अवतारी, भक्तों का कल्याण करेगा। कलयुग का अवतारी होगा, महादानी दातारी होगा। निज भक्तों को ढूंढ बुलाए, देव बड़ा बलकारी होगा। ज्यों ज्यों कलयुग घोर पड़ेगा, श्याम देव का जोर बढ़ेगा। उसके संकट मिट जावेंगे, चरणों में जो शीश धरेगा। इसकी महिमा जो गाएगा, मुझको ही प्यारा होगा। सच्चे मन से ध्यान धरे जो, उस प्राणी का सहारा होगा। लीले घोड़े करे सवारी, देव यही साक्षी अवतारी। चंदन खुशबू बदन से आवे, महिमा इसकी होगी भारी। देव मुनि जन को बुलवाए, उनको सारी कथा सुनाए। लोहागर जी को बुलवा के, उनके हाथों शीश थमाए। लोहागर जी ने ठीक समय में विधि विधान से पूजा करके, रूपावती में छोड़ दिया था चला शीश उस धार में बह के। खाटू नगरी बह कर आया, एक जगह पे डेरा जमाया। आगे धर के ध्यान सुनो जी, खाटू वाले की सब माया। एक गाय रोजाना आवे, एक जगह पर भी रुक जावे। अपने आप ही उसके थन से दूध की धारा बहती जावे। चर्चा हो गई इसकी भारी, होए इकट्ठा जनता सारी। लगी खोदने उस भूमि को, पर्चा दिए देव बलकारी। सुनो ध्यान से जनता सारी, कलयुग का हूँ मैं अवतारी। मंदिर में स्थापित कराओ, शीश की महिमा है बड़ी भारी। शीश बिठाया मंदिर माही, लगे पूजने लोग लुगाई। कली काल में सबने देखी, श्याम धड़ी की ये सकलाई। संवत 2057 शुक्ला 11 जेठ महीना। ज्योति मंगल पाठ शाम का, हर्ष भगत ने पूरा कीना। अखंड पाठ की पूरन गाथा, सारे रूप में जो भी गाता। श्याम देव की कृपा से ही पूरन पाठ का फल ओ पाता। शीश जहाँ पर बह कर आया, श्याम कुंड ओ ही कहलाया। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। अखंड ज्योत है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। श्याम
जय श्याम श्याम श्री श्याम जय जय श्याम। श्याम देव की ज्योत ले करेगा जो ये पाठ, श्याम धनी की कृपा से सदा रहेंगे ठाठ। कलयुग में सरनाम है श्याम प्रभु का नाम, सांसों के हर तारे से बोलो जय श्री श्याम, बोलो जय श्री श्याम। श्याम नाम ही सारे हैं, कितना ले ओ जान। भक्त सदा कहते हैं ये साचो है भगवान, साचो है भगवान। बोलो श्याम धनी की जय, बोलो श्याम धनी की जय, बोलो श्याम धनी की जय, बोलो श्याम धनी की जय। जय श्री श्याम।